अलग अलग टाइप की वैरायटी है यहाँ पे। हर कबूतर मार्केट के पास। इसके देखो कलर कितना प्यारा कबूतर है, लाल कलर की इसका वो है ऊपर हेड, कितना कलरफुल है, कितना प्यारा कबूतर है। इसका जो हेड है वो ब्राउन कलर का है, इसकी चोंच रेड है, काफी बड़ा है।